काबुल हो तो और मेरे हौसलों ने कहा आसमान झुका दे। मेरे आई के आंखों के आंसू बोलते थे मुझे इस दुनिया को इसकी औकात दिखा दे। तो फिर माँ ये देख मैंने क्या कर दिया, मेरे खून से मैंने आसमान भर दिया। तेरा बेटा भी आम इंसान नहीं रहा, तेरे लिए मैंने सीने में ही घर कर दिया। पाठीमध्ये नाही छातीत रवून टाक,